रेहान की तो शादी हो रही है, हमारा नंबर कब आएगा? इतनी क्यों जल्दी है? इतनी देर ना हो जाए कि दुनिया का सारा उपकरण खत्म हो जाए। अगर दुनिया का सारा उपकरण खत्म हो जाएगा तो क्या तुम शादी नहीं करोगे? शादी तो करूंगा और तुमसे ही करूंगा। सच में?